चलो, क्या आपको पता है दोस्तों हमारे फेफड़े किस तरीके से सांस लेते हैं? मान लो कोई पेशेंट वेंटिलेटर पर गया है तो वो पेशेंट अपना किस तरीके से सांस लेता है और मशीन उसे ऑक्सीजन किस तरीके से प्रोवाइड कराती है। तो हम मानते चलते हैं ये हमारा फेफड़ा है, फेफड़े है और इसको हम इस ट्यूब में अटैच कर देते हैं। ठीक है, ये मैंने अटैच कर दिया। अब मान लो पेशेंट का अभी हमारा वेंटिलेटर आउट है, अब पेशेंट ले लिया हमने बीटिंग सर्किट पे, जिसे हम बोलते हैं बेल सर्किट। ये हमने ऑक्सीजन खोल दी, ये हमारा फेफड़ा है। ठीक है, ये हम इसको अपने हाथ द्वारा सांस दे रहे हैं। ठीक है, एक तो ये क्या होता है, बेल सर्किट वो चीज़ होती है, कहीं कोई पेशेंट है उसको ट्रांसफ़र करना है तो ट्रांसफ़र में यही बेल सर्किट काम आता है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। जिस तरीके से हम इसको हाथ से इसको ऑक्सीजन दे रहे हैं, आप देख रहे हैं, तो देखो जैसे हम इसे दबाते हैं इस बैलून को तो ये हमारा फेफड़ा है फूल जाता है। अब ये दूसरी चीज़ आती है, जब हम इसको वेंटिलेटर पर डाल देते हैं और ऑक्सीजन भी खोल देते हैं, इसका टाइडल वॉल्यूम कम करके ये रख दिया मैंने, और तो आप देख रहे हैं कि ये ऑटोमेटिक सांस लेने लगता है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये फूला है, ये स्टेप बाय स्टेप आगे, और आप देख रहे हैं कि हमारा वेंटिलेटर चालू है और वेंटिलेटर पे हमारा लंग्स है, लंग्स इस तरीके से सांस ले रहा है। और मेंटेनेंस की बात रहेगी तो हम यहाँ से अपना मेंटेनेंस कर देते हैं। जैसे रेट की बात है तो रेट इसमें बीट पर मिनट के हिसाब से 32 है, तो 32 यानी 2 बीट पर मिनट है कि हम 1 मिनट में कितनी सांस लेते हैं। तो इसको हम अपने हिसाब से मैनेज करके रखते हैं। वो तो पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि हमें बीट पर मिनट कितना रखना है। मान लो हमने रख दिया 1:14 पे, तो आप देख रहे हैं अब ये धीरे धीरे सांस ले रहा है, फूल भी रहा है और सांस भी ले रहा है। एक वेंटिलेटर मशीन पेशेंट पे इसी तरीके से काम करती है। ये हमारा पेशेंट है, पेशेंट को मान सकते हैं कि हमारा लंग्स है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी मशीन पेशेंट को किस तरीके से ऑक्सीजन प्रोवाइड करा रही है। अगर हम इसमें रेट अगर मान लो मैंने बढ़ा दिया, उसे कुछ ज़्यादा ही सांस की जरूरत है तो हम इसको बढ़ा देंगे। तो पर आप देख सकते हैं कि पेशेंट कितनी जल्दी जल्दी सांस लेने लगा है। वो पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करेगा और उनका बेहोश पेशेंट का जो डॉक्टर होगा वो मैनेज करेगा कि हमें किस तरीके से उसको सांस प्रोवाइड कराना है। वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों शेयर करना जरूर ना भूलें।